हेलो फ्रेंड, कैसे हो दोस्तों। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बना रहे हैं, इसको देख रहे हो, ये बहुत फायदेमंद है और एक ये ड्रिंक की तरह काम करता है। जैसे किसी को खांसी हो जाती है या जुकाम हो जाता है तो आप इसमें इसको ले सकते हैं, इसका सूप बनाकर पी सकते हैं। ये बहुत बढ़िया है। तो डाबर हनी हॉटिस सिप है इसका नाम। और ये काली मिर्ची, आप देखिए थोड़ा ध्यान से, इस पे काली मिर्ची और मिलिट्ठी से इसको बनाया गया है। ये काफ़ी अच्छी ड्रिंक है। पुदीना अदरक इसमें काफ़ी कुछ पड़ा है, अजवाइन वगैरह। तो आप जैसे किसी को ज़्यादा जुकाम हो जाता है, खांसी हो जाती है, तो किसी पलसारी की दुकान से इसको ले सकते हैं, स्टोर से मिल जाएगा ये। और ये 10 रुपये का मिलता है। तो आज हम इसकी एक अच्छी सी ड्रिंक बनाएंगे जो कि बहुत फ़ायदा करेगी। खांसी हो गई है मेरी बेटी को, तो मैंने उसके लिए पहले हम कट कर लेते हैं। तो हम सबसे पहले पानी गरम करेंगे। तो देखिए हमने इतना सा पानी लिया है, मान लीजिए आधा कप पानी लिया है। इसमें ज़्यादा पानी नहीं लेना है। तो इस पानी को हम गैस पर चढ़ा देंगे। पानी हमने इसमें डाल दिया है, इसको गैस पर चढ़ा देते हैं। दोस्तों, खांसी कोई भी सही जान लेके रख देती है जब किसी को हो जाती है। तो ये काफ़ी मतलब हद तक अच्छा रहता है। पैकेट को हम काट लेते हैं। तो मुझे इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं था, तो मैं अपने गांव गई थी, तो मेरे भाई ने इस मतलब एक सिरप लेके दिया था, तो ये उसमें निकला था। तो सिरप तो हमारी ख़त्म हो गई, तो ये पैकेट रह गया था। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आप लोगों को बता दूं। तो ये बाकी में बहुत अच्छा रहता है, गले में बहुत खारिश हो जाती है और गला बहुत भारी भारी हो जाता है, हद से ज़्यादा खांसी होती है। तो एक ये काढ़े के जैसा बड़ा अच्छा लगता है, गले को सेक लग जाता है और ये काफ़ी अच्छा लगता है, मतलब कड़क बनता है। तो इसको बना लेते हैं। देखिए हमने एक कौली ली है और इसमें इसको निकालेंगे तो आप देख सकते हैं। और इसमें बहुत अच्छी एक स्मेल आ रही है, बहुत ज़्यादा सुंदर सी। कलर देखिए इसका कितना अच्छा है। जो पानी हमारा वाली ले रहा है इसमें डाल देंगे। इसको हल्की हल्की आग पर पकाएंगे। तो देखिए कलर कितना अच्छा इसका चेंज हो गया और इसमें हल्की हल्की शहद की आ रही है। काफ़ी मतलब इसमें जड़ी बूटियां पड़ी हुई हैं तो उसकी आ रही है, काली मिर्ची की आ रही है, हल्की हल्की स्मेल सारी चीज़ों की आ रही है और ये बहुत अच्छा है। ये वाली ले रहा है, इसमें हम थोड़ा सा डाबर हनी डालेंगे। उससे क्या होगा, ये थोड़ा मीठा लगेगा, दिक्कत नहीं आएगी बच्चे को पीने में। तो छोटी सी शीशी हमने मंगाई है और इसमें से थोड़ा सा डाल देंगे। डाल दिया है हल्का सा। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है। गैस को बंद कर देंगे, इसको उठा लेते हैं। इसको हल्का सा ठंडा कर लेते हैं। ये ठंडा हो गया है, अब इसको डालते हैं। और ये देखिए हमारी गर्मा गर्म खांसी का इलाज दूर करने वाली ड्रिंक बन गई है। अब इसको गरम गरम चुस्कियों के साथ पी सकते हैं जिसको भी खांसी है। तो मैं इसको अपनी बेटी को दूंगी, उसको खांसी हो रही है। तो आप इसको ज़रूर बनाना अगर कभी खांसी हो जाए तो अभी गरम गरम देंगे, इसको ठंडा नहीं करेंगे। उसको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है। ये लो मानसी। थैंक यू। वेलकम। बहुत अच्छा है। तो दोस्तों आप भी बनाइए ऐसे, कभी खांसी हो जाए तो इस वाली टिप्स को ज़रूर बनाना, हम दोबारा से दिखाएंगे आपको। ये देखिए इसमें ये लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में कुछ अच्छा लेकर। अच्छा लगे तो आप ट्राई करना इसको और बनाकर पीना, काफ़ी अच्छा है। मैंने भी चेक करके देखा है, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। मम्मा ये बहुत अच्छा है। थैंक यू। वेलकम। मम्मा मेरा गला बहुत अच्छा हो रहा है। ओके। ज़रूर मंगाना और इसको बनाकर पीना।
बहुत अच्छा है। ये काढ़ा सा बनकर तैयार हो जाता है और काफ़ी सेक लग जाता है गले में। तो दोस्तों आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। गुड नाइट, शुभ रात्रि, धन्यवाद।